मेले में कभी एलिफेंट राइड किया है? इफ यस देन सॉरी, वी कांट बी फ्रेंड्स, क्योंकि 5,50,000 वाइल्ड एनिमल्स पूरे वर्ल्ड में सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस एंड टूरिस्ट अट्रैक्शन के लिए यूज हो रहे हैं। फ्रॉम राइडिंग एलिफेंट्स, स्विमिंग विद डॉल्फिन्स एंड टेकिंग सेल्फीज विद टाइगर्स, इन सब में ही वाइल्ड एनिमल्स एक्सप्लॉइट हो रहे हैं। डॉल्फिन शोज, मरीन पार्क्स, मरीन लाइफ एंड इकोसिस्टम दोनों को ही डिस्टर्ब कर रहे हैं। आपके इस एंटरटेनमेंट के लिए इन वाइल्ड एनिमल्स को कैप्टिव रखा जाता है, हार्श ट्रेनिंग दी जाती है एंड फिजिकली अब्यूज किया जाता है। इसीलिए स्टॉप एंजॉयिंग दीज शोज, ताकि इन्हें अब्यूज करने वाले बिजनेसमैन भी अपना धंधा बंद कर दें। इसीलिए शेयर दिस रील जितना हो सके, बिकॉज दीज लिटिल सोल्स डिजर्व बेटर।